ये थर्ड पार्ट है। मैं बंद कर दिया, चाबी यहाँ पे है। फिर दिखाता हूँ आप लोगों को। क्लच दबाया और स्टार्टिंग पे देखिए, अभी ये चलना चाहिए। अभी भी हमिंग में आ रहा है। देखिए ये प्योरली, देखिए फिर से At the end of the road, turn right. चलना बंद हो गया। मैं ऐसे ऐसे करता हूँ, क्लच दबाता हूँ, स्टार्ट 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 करता हूँ। तो उसको कुछ ना कुछ झटका टाइप का कुछ होता है। ऐसे करके मैं स्टार्ट किया था। मतलब एक टॉर्चर करता हूँ इस इंजन को, ऐसा कह सकता हूँ मैं। ऐसा कोई नहीं करेगा अपने गाड़ियों को, ऐसा आप भी नहीं करना। मैं बस उसको, अभी ऑफ हो गया। अब ये नहीं होगा। आपका 3 मिनट का वीडियो भी ख़त्म हो जाएगा, लेकिन नहीं होगा ये। यही है प्रॉब्लम गाइस। आदमी परेशान हो जाएगा। ये क्लच प्लेट है, चाबी है यहाँ पे। फिर से मैं, अब हो जाना चाहिए था। अब मतलब दिस इज व्हाट इज स्टार्ट स्टॉप। मैं 3 मिनट ले लूँगा आप लोगों का। स्टार्ट हो गई अभी, ये देखो, अभी स्टार्ट हो गई गाड़ी। मैं अभी बंद करता हूँ। ठीक है, ये बनेट खुली है, मैं गाड़ी के अंदर बैठा हूँ। ये एक इंटरमिटेंट प्रॉब्लम है स्टार्टर मोटर की। देखो स्टार्ट, कोई बात नहीं। इसमें अगर नहीं हुई है गाड़ी स्टार्ट, अभी ग्रीन आ गया होगा ये स्टार्ट इंजन। नहीं आया तो भी आप दबा सकते हो। ये देखिए, ये अटेम्प्ट ले रहा है हमिंग साउंड। At the end of the road, turn right. अभी भी हमिंग साउंड है। तो ऐसे बार बार मैं क्लच प्रेस करके स्टार्टिंग, ये जो बटन है ऐसे करता हूँ, तो ये प्योरली स्टार्टर मोटर का ही इश्यू है। कैसे कह रहा हूँ, क्योंकि हमिंग साउंड आ रहा है। ये देखो, नो लक गाइस।